झारखंड में इस साल के आखिर में विधानसभा चुनाव होने हैं, लिहाजा राजनीतिक दलों ने अभी से ही ताकत झोंक दी है। खासकर सत्ताधारी बीजेपी लगातार कार्यकर्ताओं के साथ बैठक कर रही है, जबकि दूसरी तरफ विपक्षी पार्टियां अंतर्कलह से जूझ रही हैं। कांग्रेस, जेवीएम और राजद समेत अन्य ऑपोजिशन की पार्टियों की अंदरूनी हालत बेहद खराब है। सत्ताधारी दल ऑपोजिशन के बिखराव को लेकर तंज कस रही है। अपने लड़ाई से दुखी नहीं है, ये परेशान भाजपा के उभार से है, देश में विकास की जो रफ्तार बढ़ रही है उससे है। भारत को विश्व गुरु बनाने में हमारे आदरणीय प्रधानमंत्री जी लगे हुए हैं। विश्व के बड़े बड़े देश और उसके नेता आज प्रधानमंत्री जी को महत्व दे रहे हैं, भारत को महत्व दे रहे हैं। इनको कष्ट इसके लिए है, पाकिस्तान में यदि कोई हो तो इनको कष्ट नहीं होगा। तो इसलिए मैं कह रहा हूँ कि विपक्ष में आपस में सिर फुटबॉल हो रहा है, अच्छी बात नहीं है, नहीं होना चाहिए। मैं तो यही कहूँगा, मैं नहीं चाहूँगा कि विपक्ष में इस तरह के झंझट हो। विपक्ष मजबूत होना चाहिए, लेकिन इनके लक्षण से तो नहीं लगता है कि वो मजबूत हो पाएंगे। अब उनके मजबूत बनाने के लिए भारतीय जनता पार्टी क्या प्रयास करेगी कि विपक्ष मजबूत हो? इन्हें तो स्वयं करना होगा। विधानसभा चुनाव के दौरान भी महागठबंधन के घटक दलों के बीच एक राय बनाने में काफी देरी हुई थी। महागठबंधन के स्वरूप निर्धारण के बाद भी घटक दलों में कई तरह की पेंच थी, जिसका निदान नहीं हो पाया था। इतना ही नहीं, महागठबंधन से वाम दलों को बाहर रखा गया था। भाकपा माले के राज्य सचिव जनार्दन प्रसाद कहते हैं कि इस बार लोकसभा चुनाव में वाम दल महागठबंधन का हिस्सा नहीं बनेंगे। नाकामी है इस रघुवर सरकार की, उसके खिलाफ में झारखंड की जनता की नाराजगी है और इस नाराजगी का एक बेहतर विकल्प, जन विकल्प झारखंड की जनता चाहती है। और इस दिशा में कम से कम वामपंथी पार्टियां तो इस सवाल पर सहमत है कि भाजपा का ये जो नाराजगी है भाजपा के खिलाफ में जनता की, इस जनता को हम संगठित करने की कोशिश करेंगे। वाम दलों ने साफ संकेत दे दिया है कि वे महागठबंधन का हिस्सा नहीं बनेंगे। वाम दल आपस में मिलकर चुनाव लड़ेंगे। इसके लिए 14 जुलाई को बैठक भी बुलाई गई, जिसमें सीटों का बंटवारा होगा। सीपीआईएम की झारखंड प्रभारी वृंदा करात कहती है कि बीजेपी को सत्ता से बेदखल करना वाम दलों का लक्ष्य है। जहां तक सीटों के बंटवारे का सवाल है तो यह भी फाइनल नहीं हो पाया है। हमारा हमेशा फोकस रहा है भारतीय जनता पार्टी की जो नीतियां हैं, उनकी जो पॉलिटिक्स है, उनका जो सांप्रदायिक तरीका है, उनका जो हिंदुस्तान के संविधान में विश्वास नहीं, उसके खिलाफ हमारा फोकस हमेशा रहेगा। लोकसभा में भी वही फोकस था और विधानसभा में भी वही फोकस रहेगा। कितने सीट हम लड़ेंगे, किसके साथ किस प्रकार की समझौता, अभी कुछ तय नहीं हुआ है। जो हम लोग सीट लड़ना चाहते हैं उसकी एक प्राथमिक बहस होकर अभी वामपंथी दलों के साथ बैठकर उसको हम लोग फाइनल करेंगे। कुल मिलाकर कहें तो झारखंड में विपक्षी दल बिखराव की स्थिति में है। कांग्रेस समेत अन्य पार्टियां अंदरूनी अंतर्कलह से जूझने को विवश है। यही वजह है कि महागठबंधन के स्वरूप को लेकर अब तक बातचीत शुरू नहीं हो पाई है। रांची से न्यूज़ 11 के लिए शाहनवाज की रिपोर्ट।